हो गया। कैप लगाने दो। आगे भी देख लेना। तो गाइस हवा इसमें हो रखी थी बहुत ही ज़्यादा कम, पिछले में तो थी नहीं, और अब देखिए गाड़ी में भर गई हवा एकदम सही। अब इसमें पिकअप आएगा। ओहो हो, अब भाग रही है गाड़ी एकदम मस्त। तो यहाँ बोला है रुकने को। तो घुस भी गया? और क्या? सर्विस लाइन में घुसा है? जो मार्केट है ना, मार्केट के अपोजिट जिस साइड तू रेड लाइट पार करेगा ना, उसी साइड सर्विस लाइन में घुसियो। ठीक है। हाँ, सेक्टर 14 पे कुछ है ही नहीं, वहाँ कुछ नहीं है। सेक्टर जो है शॉर्ट तो यहाँ नहीं है। हाँ, शांति भी इधर। चल ठीक है। सिखाओ सिखाओ मैडम को। तो गाइस आप चलते हैं घर। दिन काफ़ी बढ़िया था, लंबा था, और लाइट हो गई है। निकले। क्या अल्टो भाई साहब, अल्टो। अगर आपको एयर की हवा आ रही है और मज़ा बड़ा आ रहा है बाइक चलाने में। मन करता है कि भगाते रहे बाइक को। लाइटें इतनी है द्वारका में भाई साहब, तंग हो जाता है बंदा। फिर लाइट ही झेलते झेल के मर जाएगा। एक इसका न्यूट्रल नहीं मिलता, चलो न्यूट्रल मिल गया। आरटीआर की वाइब्रेशन जिसने खेली ना, इसका एक बार ने सोचा वाइब्रेशन टेस्ट करके देखे गिरा। मेरे को पता पक्का यकीन है कि न्यूट्रल आइडल में ही इसका गिलास गिर जाएगा। रैप देने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि देखिए ट्रैक्टर की तरह वाइब्रेट कर रही है इस टाइम एक बाइक। देखिए ट्रैक्टर का इंजन चालू हो, तब भी इसके बहुत मीम बनते थे 2010 में 12 में, क्योंकि आरटीआर सबसे ज़्यादा वाइब्रेट करने वाली बाइक थी। अब मेरे को नई वाली आरटीआर का पता नहीं उन्होंने कितनी रिफाइनमेंट करी है, पर ये तो बहुत वाइब्रेट करती है पुरानी वाली। और आवाज़ आपको सुन ही सकते हो, कितनी धाधु आवाज़ है इसकी। जो गाड़ी खींचती है ना, अच्छी अच्छी गाड़ी का धूल चटा दे।
जैसे जितना तगड़ा पिकअप है उतनी तगड़ी ब्रेकिंग भी है गाड़ी की। ऐसी वो नहीं है कि ब्रेकिंग ठीक नहीं है, लेकिन यह पिछला डिस्क इस टाइम बहुत ही, समझ लो कि कितना ही दबा लो रुकती नहीं गाड़ी, बहुत हल्का हो रखा है। अगला बेशक टाइट हो, गाड़ी को रोक देता है। अब टाइम के हिसाब से डिस्क की डिग्रेड भी हो जाते हैं। लाइट खुली मिल गई, अच्छा हुआ, सही टाइम पे खींची है गाड़ी हमने। ये देखिए रॉन्ग साइड आने वाले ना, ये मरवा देते हैं। रॉन्ग साइड वाले से बहुत डर लगता है मेरे को, पता नहीं क्यों रॉन्ग साइड जाते हैं। 2 मिनट का टाइम बचाने के चक्कर में अपनी तो जान जोखिम में डालते हैं, दूसरों की भी जान जोखिम में डाल देते हैं।